उन्होंने कितना मजा किया। द फन दे हैड। लेखक आइजैक असिमोव मार्गी ने अपनी डायरी में लिखा, आज टॉमी को एक असली किताब मिली। यह बहुत पुरानी किताब थी। वह इतनी पुरानी थी कि उसके दादा के दादा जब छोटे थे तब उन्होंने इसे पढ़ा था। किताब के पन्ने पीले और झुर्रीदार हो चुके थे और जब उसे पलटा जाता तो वह मुड़ जाती। यह सब मार्गी और टॉमी के लिए बहुत अजीब था। उनके जमाने में ऐसी किताबें नहीं होती थीं। वे टेलीस्क्रीन पर पढ़ाई करते थे जिसमें लाखों किताबें आ सकती थीं, लेकिन यह किताब कागज की बनी हुई थी जिसके शब्द स्थायी रूप से छपे थे। कितनी बेकार चीज है, टॉमी ने कहा। इसे पढ़ने के बाद दोबारा इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, जबकि हमारी स्क्रीन पर जब चाहो नई किताबें आ सकती हैं। मार्गी सहमत थी। उसने टॉमी से पूछा, यह किताब किस बारे में है? स्कूल के बारे में, टॉमी ने जवाब दिया। स्कूल? मार्गी को यह सुनकर आश्चर्य हुआ। पर हमारे स्कूल जैसी नहीं, है ना? ये तो सैकड़ों साल पुरानी किताब है। टॉमी हंसते हुए बोला, बिल्कुल नहीं। पुराने समय में स्कूल असली इमारत में होते थे जहां सभी बच्चे एक साथ जाते थे। पुराने स्कूल की कल्पना मार्गी को यकीन नहीं हुआ। एक ही जगह पर सभी बच्चे और वे एक ही चीज पढ़ते थे। हाँ, अगर वे एक ही उम्र के होते थे तो, टॉमी ने बताया। लेकिन मेरा शिक्षक कहता है कि हर बच्चे को अलग अलग पढ़ाई करनी चाहिए ताकि उसकी बुद्धिमत्ता के अनुसार उसे पढ़ाया जा सके। हाँ, लेकिन पुराने जमाने में ऐसा नहीं था, टॉमी ने कहा। उनके पास इंसान शिक्षक होते थे जो बच्चों को पढ़ाते थे, उन्हें सवाल हल करना सिखाते थे और उनकी परीक्षा लेते थे। मार्गी का स्कूल मार्गी को स्कूल पसंद नहीं था, खासकर उसका मैकेनिकल टीचर, रोबोट शिक्षक, जो हर दिन एक निश्चित समय पर स्क्रीन पर पढ़ाता था। हाल ही में मार्गी की गणित की परीक्षा में बहुत खराब अंक आए थे। खासकर गणित सेक्शन में उसके अंक कम थे, जिससे वह बहुत दुखी थी। उसकी मां ने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाया। इंस्पेक्टर एक गोल मटोल गुलाबी चेहरे वाला आदमी था। उसने मशीन को खोलकर जांच की। कुछ देर बाद उसने कहा, कोई बड़ी बात नहीं, बस गणित सेक्शन को ज्यादा कठिन कर दिया गया था। अब इसे ठीक कर दिया गया है। मार्गी को उम्मीद थी कि रोबोट शिक्षक खराब हो जाएगा और उसे कुछ दिनों तक स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इंस्पेक्टर ने मशीन ठीक कर दी और चला गया। मार्गी को पुराने स्कूल की याद अब जब उसने टॉमी की किताब के बारे में सुना तो वह पुराने स्कूल की कल्पना करने लगी। क्या पुराने समय के बच्चों को भी होमवर्क करना पड़ता था? उसने पूछा। हाँ, लेकिन उनके शिक्षक इंसान होते थे जो उन्हें समझाते और सिखाते थे, टॉमी ने हंसते हुए कहा। मार्गी को यह बहुत अच्छा लगा। उसने कल्पना की कि अगर वह भी पुराने समय में होती तो दोस्तों के साथ पढ़ती, खेलती और इंसान शिक्षक से सीखती। वापस अपने स्कूल में, लेकिन तभी उसकी मां ने उसे पढ़ाई के लिए बुलाया। वह धीरे धीरे अपनी टेलीस्क्रीन के पास गई और अपने रोबोट शिक्षक की ठंडी धातु की आवाज सुनी। गणित का आज का पाठ, भागों का गुणा, कृपया अपना होमवर्क जमा करें। मार्गी ने स्क्रीन की ओर देखा, लेकिन उसका मन पुराने स्कूल की कल्पना में खो गया था। उसने सोचा, कितना मजा आता होगा उन दिनों में। कहानी का संदेश, मॉरल ऑफ द स्टोरी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि तकनीक चाहे कितनी भी आगे बढ़ जाए, इंसान शिक्षक का स्थान नहीं ले सकती। मार्गी को एहसास होता है कि शिक्षा केवल सीखने का माध्यम नहीं, बल्कि मित्रों के साथ बिताए